علم کی تعلیم میں اللہ کے ذکر کا بڑا تذکرہ ہے. اللہ کا ذکر ہے کیا اور کس طرح سے کیا جائے؟ اللہ کا ذکر جو ہے مستند طریقہ سے یہ ہے کہ تخلیہ ہو اور تخلیہ خیال کا نام ہے, باقی اس میں جتنے لوگ مل کے ذکر کریں کر سکتے ہیں, اور دنیا کے خیال سے آزاد ہو کے ایک ردم کے ساتھ آواز کے ساتھ شروع کرتے ہیں اس بات کو. اللہ تعالیٰ کے اسماء کا ذکر ہے وہ ذکر الہی کہلاتا ہے, کلمہ شریف کا ذکر ہے یہ ذکر الہی کہلاتا ہے, اور اسماء ہیں جتنے وہ ذکر الہی کہلائے گا. لا الہ الا اللہ سے شروع کیا جائے یہ ذکر الہی ہے, اللہ اللہ کا ذکر کیا جائے مل کے سارے شروع کر دیتے ہیں تو اللہ اللہ ہو جائے. میرے ایک آدمی زور سے بولتا ہے, باقی اپنا پاس یا پاس کے ساتھ اس کا سسٹم ہے, سانس کے ساتھ ترتیب کے ساتھ کیا لفظ اللہ جو ہے نا اسی رتم کے ساتھ کہا جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آواز کے ہنگام میں افکار سو جاتے ہیں اور انسان اپنے آپ کو سپرد کر دیتا ہے اللہ کے ذکر کے, اور وہ جو بارفتگی ہے نا یا سپرداری آپ سمجھو وہ ہے اس ذکر سے منفرد لینا, کہ آپ کا خود ایک آواز بن کے رہ جاتے ہو اس وقت اور کوئی چیز آپ کو یاد نہیں ہوتی ہے. لا الہ الا اللہ کرنا ذکر ہے, اللہ اللہ کرنا ذکر ہے, اللہ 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 کرنا ذکر ہے, اللہ ہو کرنا ذکر ہے, خالی ہو ذکر ہے, یہ کرنے کی بات ہے. اس کے لیے اگر آپ کا ذکر کرنا چاہو اور مطلب یہ خود بخود کیا کرو, سانس کے ساتھ کیا کرو, اگر مل کے کرنا چاہو تو کسی وقت مل کے بھی کر لو, ہو سکتا ہے. سمجھ لیجیے خالی بیٹھ کے آپ اللہ اللہ کرو, لا الہ الا اللہ کیا کرو, ضرب کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ الا اللہ کی ضرب ہوتی ہے, کیا الا اللہ کی ضرب کے ساتھ بندے میں قلوب کے اندر قلوب العارفین کے اندر واجلت قلوب ان کے دل میں کیا کیا چیز تاری جاتی ہے, پھر اس کے افکار سارے بلند ہو جاتے ہیں, پھر اس پر وہ نازل ہونا شروع ہو جاتا ہے خیالات عالیہ. دیکھو اب آپ نے یہ کہا نا, پہلے ہم سے پوچھا پھر خبروں کا ذکر تو نہیں پوچھا تھا آپ نے. جو کمیشنڈ لوگ ہوتے ہیں مشن پر بھیجے ہوئے ہوتے ہیں وہ مشن میں وارفتا ہونا ان کا ذکر ہوتا ہے. ذکر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حکم کے اندر جو ہے غائب ہو جانا, وہاں امر الہی ہے چل رہا ہے, وہاں کوئی ذکر کی بات جو نہیں ہے کہ آپ اللہ کے ذکر میں گم ہو تو آپ ہی مذکور الہی ہو پڑے ہیں. ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں وہاں تو اللہ ان کا اللہ پہ ذکر کر رہا ہے. اللہ نے بڑا یہ مقام ہے بیان کیا کہ میں اور میرے پیچھے درود بھیج رہے ہیں, یہ بہت ہی زیادہ بات ہے کہ اللہ سلام بھیجے کسی انسان پر, اللہ سلام پر سلام بھیجے بڑی بات ہے, خالق ہو کے مخلوق پر سلام, اور مخلوق کو آگے شرم نہیں آتی, مخلوق کو کہاں سلام بھیجنا. اللہ نے بتایا کہ جو میرا ذکر کرتا ہے میں اس سے ذکر کرتا ہوں, ذکر کے بہت ساری آتے ہیں اللہ تعالیٰ کے, کہ وہ پھر ایک جگہ پہ حکم ہے کہ جس حال میں وہ ذکر کرو, حال کی کوئی قید نہیں ہے, کیونکہ ذکر روح نے کرنا ہے اور روح مقدس رہتی ہے ہمیشہ, وہ ڈیفائل نہیں ہوتی, پاکیزہ رہتی. پھر ایک وقت آتا ہے کہ ذکر جو ہے نا وہ چلتا ہے بلڈ کے ساتھ چلتا ہے, خیال کے ساتھ چلتا ہے, چلتا رہتا ہے اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا ہے ذکر جاری ہے کیسے جاری ہوتا ہے, قلب جاری ہو گیا, وہ خود بخود آپ کا کام کرتا ہے. پھر آپ محسوس ہوتا ہے کہ قلب آپ کی دوسری شخصیت ہے کہ وہ آپ کے کام میں لگا ہوا ہے, آپ اپنے کاروبار کر رہے ہو زندگی گزار رہے ہو تو ذکر جاری ہے, وہ ذکر کاروبار میں لگا ہوا ہے, آپ اور قلب دو ہو. پھر جب آپ ہی مقام میں قلب پہ پہنچ جاتے ہو ایک ہو جاتا ہے, پھر انسان دوسرے مقام آ گیا. ذکر کیا کرو, ذکر کرنے والا ذاکر کہلاتا ہے, جس کا ذکر ہو وہ مذکور کہلاتا ہے, اور رابطہ درمیان میں ذکر ہے. اگر آپ مذکور کے خیال میں گم ہو جاؤ تب بھی ذکر ہے, مذکور کی بات میں گم ہو جاؤ تب بھی ذکر ہے, اور مذکور کے کوئی کسی کام میں جاؤ جاؤ میں وجہ ذکر ہے, اور مذکور کی مسجدوں میں جھاڑو دو ذکر ہے. یہ اللہ نے بتایا, ایک جگہ پر حکم ہے
अगर तीन चीजें इकट्ठी हो जाएं, एक लम्हा के लिए इकट्ठी होती है सेकंड के लिए, जिक्र, जाकर और मजकूर, फिर पता नहीं कौन किसका जिक्र कर रहा होता है। क्या कहा? पहले आप जिक्र कर रहे हैं अल्लाह का, अल्लाह हु करते जा रहे हो, ला ला, एक जगह बदले पे आवाज मुख्तलिफ होगी। वो अपनी दास्तान आप भी सुना गए, सुना गए और तेरी भी बिगड़ी साथ बना गए। और ये होता है, क्या होता है, उसके जिक्र के खुलूस में कभी कभी आप इस मकाम पर आते हो कि मजकूर को लुत्फ आता है उस जिक्र का और वो करीब हो के आपने जिक्र को सुनता है। एक दफा ऐसा हुआ कि हजूर काम अक्रम तशरीफ ले गए एक ग्रोह के पास, वो ग्रोह बैठे हुआ था, आज जाके देखा ग्रोह चंदा जी बैठे हुए हैं। तुम लोग क्या कर रहे थे? उनसे पूछा, ये जी हम जिक्र कर रहे। आपने पूछा जिक्र कर रहे क्यों, जिक्र कर रहे थे? कहिए हम अल्लाह का जिक्र अल्लाह के लिए कर रहे थे। कोई दुनियावी कोई मंसद, कोई तमन्ना, कोई मकसद, कोई इत्तेमा बनाना मकसद हो, कोई सवाल करना मकसद हो, कोई दुआ करना बाद में मकसद हो, ये हम जिक्र बराए मजकूर ही करते जा रहे हैं, जिक्र बराए जिक्र ही करते जा रहे हैं। आपने फरमाया कि आप लोगों को मुबारक हो कि अल्लाह की ने मुझे इरशाद फरमाया कि जाके देखो वो लोग जो मेरा जिक्र सिर्फ मेरे लिए करे, और उनकी कोई मंसद की बात नहीं है। तो वो अल्लाह ताला के बदले बात पसंद आती है कि जिक्र करते जाओ, मजकूर साथ शामिल हो जाए तो पकड़ ना लेना कि मेरे दो काम ही कर जा, पर जिक्र का साथ मजकूर चल पड़ेगा। अगर ऐसा वाक्य हो जाए तो फिर उसको आपने किसी काम पे नहीं लगा बात, और ये हो जाए तब कुछ अर्से के बाद। इसलिए कहते हैं कि जिक्र जारी होने से पहले दुआ वादा लेते हैं जाकर से, पता है क्या वादा, किसी को मत दुआ नहीं देनी और अपने आप पर दुआ नहीं करनी, मुश्किल बात है। क्या कहा? किसी को बदवा नहीं देनी और आपने भी दुआ नहीं करनी, आप जिक्र पर चलता जा, क्योंकि जिक्र पर दर्जात आएंगे ना मंजूरी के। आप मंजूरी के स्टेज पर आ जाए तो दुआ शुरू कर दे आपने लिए, आखिर जिक्र से मालूम हो कि दम लेगा दुआ करने वाला, वो श्या मांगेगा जिससे जिक्र उसका बंद हो जाए। और बदवा करते करते अल्लाह किसी मकबूल के बदवा कर देगा जाने बगैर, अल्लाह इसको मतलब अपना कर दे, पता नहीं वो अलग प्यारा हो, तुम्हें काफत नजर आ रहा हो, पता नहीं उसको कितना पसंद हो, कौन क्या है। इसलिए बस दुआ नहीं देनी किसी को और अपने लिए दुआ नहीं करनी, अब जिक्र करो फी सबीलिल्लाह, इतनी हिम्मत है तो जिक्र में दाखिल हो जाओ, शुरू हो जाओ। तो खफी जिक्र है और जली जिक्र है। जली बंदे आवाज के साथ, खफी बंदे बे आवाज। कुछ लोग जिक्र करने लगे अल्लाह का, अल्लाह अल्लाह ऊंचा बोलने लगे, पास ही गुजरा कहते उदाहरण साहब बोला क्या तुम ऊंचा सुनते बैठा थे बाहर वनडे गेम में कहा से आवाज दे रहे हो? बात ही है कहीं दिल के अंदर दे रहे हो, वहीं से आवाज दो। ऐसे ऐसे लोग आए दुनिया में, तो कुछ लोग खुफी करते हैं, कुछ लोग कहते हैं जली करो, कुछ लोग इतना जली करो कि जहां तक तेरी आवाज पहुंचती है पहुंचे, दोनों शो में बराबर है। कि पहाड़ों में जिक्र करो फिर तेरे साथ पहाड़ भी जिक्र करेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि तू अपना दिल में जिक्र कर, जमानों मकान से बेनियाज हो के खालिक के कौन मकान का जिक्र कर, ला मकाम है। जी भी बताते हैं क्या कहते हैं, जमानों मकान से बेनियाज हो के खालिक के कौन मकान का जिक्र कर, ला मकाम होकर। यहां भी जिक्र है, असल में फिर तेरा अपना नाम ही जिक्र है, तू खुद मजदूर है, इज्जत खुद भी तो मजदूर है ना, कि तेरा जिक्र हुआ, तेरे चर्चे हुए, मैं जमीन पर बनाने लगा हूं, लोगों को आ रहे हैं दर्जा बदर्जा, इसलिए तुम खुद मजबूर हो, घबराने वाली क्या बात। वैसे जिक्र और दुआ दोनों का ही होता है, बताता हूँ जिक्र मोहब्बत का है, मोहब्बत में सवाल जो है ना गैर महबूब नहीं होना चाहिए, तेरे सिवा करो पसंद क्या तेरी कायनात, फिर तो वहां और मकाम है ना, कुछ और मांगना मेरे मशरब में कुफर है, ला अपना हाथ दे मेरे दस्ते सवाल में,
कि तुझसे तेरे अलावा कुछ नहीं मांगता, ये अलग मकाम है। साहिल का मकाम और है और मुहिब का मकाम और। दुआ साहिल करता है और मुहिब तो फिर मुहिब उसका मकाम और है। और तेरे दर के साथ है, तेरे दर के साथ है, अदा करते जा। साहिल का रास्ता भी अच्छा है, लेकिन कुछ लोग होते हैं उम्मीद के रास्ते भी जाते हैं, कहते हैं देख तू छुप, कहते कहाँ छुपेगा, हम ढूंढ के देंगे। ये खेल करने वाला जो है ना, एक होता है कारोबार जौक और एक होता है जौके कारोबार। जौके कारोबार मौजूद हो तो कारोबार जौक नहीं कर सकते। आसान सी कहानी, इसलिए कारोबार करो या जौक करो, तुम्हें तेरा है। जौक वाले अलग होंगे, कारोबार वाले अलग होंगे। कारोबार वाले को शाबाश देनी चाहिए। एक दरवेज थे बोलते भाई गुजरे आबादी के पास से, तो आपने किसी को सिखा रहे थे अपने को, देखो तुम ये देखो कि ये आबादियां कुछ भी नहीं है, खत्म हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी, गिर जाएंगी, लेकिन तुम ये देखो कि उसके मंशा क्या है। ये आबादियां भी अपनी जगह पर हकीकत है, इनमें आरजी क्याम होगा, इंसान का आरजी इंसान होंगे, लेकिन इन्हीं आरजी क्यामों के अंदर अंदर कोई ना कोई अबदी बात निकल आएगी, इसलिए इनको भी बुरा ना कहो। तो फानी को भी बुरा ना कहो, क्योंकि फानी के दम से बाकी का कारोबार चलता है। कारोबार क्या होता है यहाँ पर, यानी कि अल्लाह का मकाम, अल्लाह का जिक्र जो है इसी गैर अल्लाह के दम से होता है। इंसान का बड़ा मकाम है, अल्लाह चाहे तो उसके दरख्त की जबान से बोल पड़े, उसके इंसान की जबान से तो अक्सर बोलता है अल्लाह, आज नहीं हमेशा बोलता आ रहा है इंसान की जबान से। अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की बातें इंसान ने बताई, मैंने बताई मेरा बदले में, तो इंसान के दम से चला सारा कारोबार अल्लाह तआला का। कि आदम अलैहिस्सलाम से, फरिश्तों से, उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम से, तमाम बुजुर्गों के साथ चलता है अल्लाह तआला के जिक्र अज़कार। अल्लाह ने अपना जिक्र कभी आगे खुद ही नहीं बताया, यानी कि कलाम इलाही बंदा लाएगा, कमाल की बात। हम तो आज कहते हैं ना जिक्र कुरान पाक प्रिंटेड बाई ताज कंपनी लिमिटेड लाहौर, ये नहीं बात, तो अल्लाह का कलाम है, तो अल्लाह का कलाम भी बंदे के लिए है, काम ऐसा है। तो ये आदमी बड़ी काम की चीज है। इस आदमी के पास अगर मोहब्बत ना हो तो फिर ये अफसोस की बात है। हम ये नहीं कहते कि ये चीजें आर्दी हैं, बुरी हैं, अच्छी है चीजें। दुआ मांगना बहुत अच्छी बात है, अल्लाह से इतना मांगो कि चाक तंग हो जाए, कहते ये तस्मा भी मांगो, उसे छोटी चीज मांगो, बड़ी चीज मांगो, मांगो मोहब्बत करने के मकाम पर जाओ तो फिर ये छोटे सवाल। महबूब को सवाल किया कि महबूब जलवा दिखा, महबूब जलवा दिखा दे, ये क्या बात है महबूब, क्या हुआ कोई बात तो नहीं, तो जलवा दिखाओ, बात बात दिखा कहते थोड़े देर रात जलवा बारह जलवे है, जलवे का तमन्ना ही जलवे में रहे, जलवे को नकद न बनाओ। इसलिए वो कभी नहीं मांगते, आमतौर पर जिक्र की महफिल में नहीं मांगा करते दुआ। आजकल तो लोग करते हैं ना, दुआ कर देते हैं कि एक ही दुआ होनी चाहिए कि या रब्बुल आलमीन हमें अपने नाम का जिक्र बना, हम तेरे नाम का जिक्र करें, हम तेरे नाम को याद रखें, तेरा नाम हमारे लिए मिसल रहा हो, तेरा नाम हमारे लिए जहां काम आए वहां काम आए, हमारे मकबरों में चिराग हो तेरे नाम की याद का, मुझे काफी है लेना। बाकी ये दुनिया हम खुद बना लेंगे, क्या कर लेंगे, खुद बना लेंगे, तुझे ना मानने वाले बना लेते, अपने काम तो मानने वाले हम खुद बना लेंगे। रोकना कौन है आपको, मकान बनाया आपने, बनाया अब उसमें अल्लाह को इन्वोक क्यों करते हो, तो जमीन के टुकड़े बेचो तो शहर में मकान बनाओ, चागीर इतनी आपके पास बड़ी हुई खैर है, वो अगर दुआ बेचो काफी नहीं बनाओ तो मार ले बनाओ, खैर सारे लोग कर लेते। वो जो चिराग है मजार है ना, वो फिर कौन सा, वो जमीन से हासिल नहीं होता, चिराग मजार जो है ना ये फिर याद यार के साथ वो हो गया, वो वही करेगा। इसलिए कहते हैं कि मन कौल ला इलाहा इल्लल्लाह दाखल अल्जन्ना फदाखल अल्जन्ना, कभी कभी ला इलाहा इल्लल्लाह का विद करना चाहिए, ये ईमान के ओपन इजहार की एक अलामत है। इजहार क्या बात है, ओपन की बात है। लिहाजा हम अभी से थोड़ी बात करते हैं, पहले हम तौबा करते हैं,
कि अल्लाह हमें हमारे गुनाह से निजात दे, हमें हमारे आमाल की इबादत निजात दे, हम अपने तमाम करदा ना करदा खताओं को माफी चाहते हैं, हमें बिल्कुल माफ कर दे, आइंदा भी माफ ही कर, रह गए तेरे नाम का वेर तो हम मतलब मुसलमान होने से ये ऐलान करते हैं, काम बिस्मिल्लाह पढ़ करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब इसका जिक्र कैसे बनेगा कि अगर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते जाए, दो आदमी मिलके पढ़े, चार आदमी मिलके पढ़े, ये जिक्र बन जाएगा। फिर इसका एक तरीका है, आइंदा नशीत में हम इसको जिक्र भी कर लें, ठीक है, ताकि उसमें फॉर्म कायम हो और तैयारी हो, तो ये अल्लाह का जिक्र बना जाएगा। हमने भारत का जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कलमा पूरी तरह से सुन लेना चाहिए, ना इल्लल्लाह होना चाहिए ना रसूलुल्लाह होना चाहिए, ला इलाहा पूरा बताओ क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये बड़े आवाज के साथ जबर देर का बड़ा ख्याल होना चाहिए, और जिक्र जो है ला इलाहा इल्लल्लाह होना चाहिए या इल्लल्लाह बिल्कुल बेनियाज जिक्र है ना, इल्लल्लाह इल्लल्लाह का मतलब क्या, आगे बस सवाल कर रहा है को नहीं, तो देखा जाएगा, मगर अल्लाह वो क्या था कहते मगर अल्लाह, देखा जाएगा, ये जरूरी है मगर अल्लाह, इल्लल्लाह कुछ भी नहीं चाहिए इल्ल मगर अल्लाह, फिर अभी आसमान से कहते जाए इल्लल्लाह, फिर जब बंदर से निकलेगा ना लॉ की आवाज आएगी, और फिर वो जमीन आसमान लड़ जाते हैं, और लड़ जाते हैं आप किसके जरब बोलते हैं इल्लल्लाह की जरब, ये जरब कलीमी है, ये जुल्फार है, ये आसमानों की कलीद है, लिकुल शान कलीदन व कलीद समा ला इलाहा इल्लल्लाह, हर छह की चाबी है और आसमानों की चाबी जो है ला इलाहा, अब आप दुआ करो, फिर तहरी के वक्त जाके गुजारो, दुआ जो मर्जी करो, अब दुआएं सारे लोग होते हैं, दुआ क्या होनी चाहिए, कारोबार तो आपके जो है ना उसको दुआ ना किया करो, एक काम तो खुद कर लो, कारोबार करने वाला घरों के अंदर जो है ना शांति और सुकून, ये भी दुआ की कोई बात नहीं है, ये आपको वैसे ही मैं हुक्म देता हूँ कि आप घरों को खुशगवार रखो, पाकीदा रखो, झगड़े से इख्तलाफ से, अगर आपका साथी इंफीरियर है तो उसकी खुशकिस्मती तुमसे ज्यादा है, इंफीरियर को तुम जैसे सुपीरियर इंसान मिल गया, खुशकिस्मती उसकी ज्यादा है, और अगर वो सुपीरियर है तो वो तो है सुपीरियर, तो लिहाजा ये तो घर का आवाज हो गया, अगर वो साथी इंफीरियर है तो खुशकिस्मत ज्यादा है, और अगर सुपीरियर है तो सुपीरियर ही है फिर, इसलिए साथी को मौका दो हमेशा सुपीरियर रहने का, आप बात समझ रहे हो, घर आबाद रखो, आशियाना आबाद रखो, तुम बच्चों को तरबियत करते हो पालते हो, बच्चे तुम्हारे बच्चे नहीं होते, मैं पहले बताया, अपनी शख्सियत लेके आते हैं, अपनी मलकियत लेके आते हैं, अपना नसीब लेके आते हैं, और तुम्हारे अंदर मोहब्बत अल्लाह ने रखी है बच्चों की, अगर ये मोहब्बत हो तुम पालो ना, तो तुम अपनी मोहब्बत के गिरविदा हो, तुम बच्चों का पाल रहे हो, बच्चों का नसीब तुम लोग हो, तुम्हारा नसीब बच्चे लोग हैं, इसलिए ये कोई अजीब सी बात है, तो बच्चों पर जो है ना ज्यादा रोक डांट डपट मत किए करो, बस बच्चों के साथ शफकत बांध के रहा करो, ये दो काम हो गए, तीसरा कारोबार इतना होना चाहिए कि आपके अंदर एहसास से मालूमी ना हो, दो तरीके हैं, अगर ख्वाहिश कम हो जाए तो फिर एहसास से मालूमी खत्म हो जाए, या अल्लाह या माल ज्यादा दे या हमें ख्वाहिश कम दे दे, दोनों में से एक चीज कर दे, ख्वाहिश कम हो जाए तो मेरे ख्याल से भी माल ज्यादा हो गया, खुद बखुद ज्यादा हो जाए, इसलिए हमारा या तो हासिल बढ़ा या आरजू कम कर, दोनों बातें ठीक है, हमें दोनों मंजूर है, बाहर अपनी मोहब्बत अदा कर, अपने महबूब की मोहब्बत अदा कर, हमारे लिए जिंदगी भी आसान बना, मौत भी आसान बना, मां बाप मौत भी आसान बना, हमारा माजी भी उन लोगों के साथ मिला जिनके साथ मिलाना चाहिए, और मुस्तकबिल भी उन लोगों के साथ मिला जिनके साथ मिलाना चाहिए, ताकि हमें मतलब तेरे नाम का फजल होना चाहिए हासिल, हम जन्नत दो की बात नहीं करते हैं, हम मोहब्बत की बात कर रहे हैं कि आपकी मोहब्बत हासिल हो, आपके महबूबों की मोहब्बत हासिल हो, अच्छा बात है, तो आप और ये पाकिस्तान के हक में जो बात कर रहे हैं ठीक है, कि हमें यार बुलाने पाकिस्तान में कभी तेरे नाम की नस्बत है कोई वादत अमल करके दिखा, तू ही करके दिखा, हमसे तो नहीं होती दुआ, हम करते हैं क्या दुआ करते हैं, इस मुल्क में कोई वादत अमल होनी चाहिए, कोई वादत अमल का फार्मूला तू ही दिखा हमें, किस तरह है वो बगैर अजाब के दिखा हमें, ये तो हम जानते हैं कि कहीं कोई सख्त ताकत आ गई मेरी तो वादत अमल पैदा हो जाएगी, फिर कड़के वाली ना कर, इसलिए मेहरबानी कर ये दाढ़ी मार के मत उड़ा, दुआ करो ये अल्लाह ताला हमें मोहब्बत के जरिए इकट्ठा करे, तो हम तो मतलब पैसा इतने को इकट्ठा करने को तैयार है, बेचरते कि तू इकट्ठा कर, हमसे तो छोटे से चार आदमी इकट्ठे इकट्ठे,
अब आप दुआ कर लो तारे सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप जब भी दुआ करो या रब्बुल आलमीन हमें कुछ, ये भी दुआ करने वाली है कि जो नियत हमारी अच्छी होती है, बाज अवकात हमारा अमल उतना नियत के बराबर नहीं होता, हमारे अमल को हमारी नियत के करीब हो जा, हमारे नेक अमाल जो है ना वो नेक नियतों के करीब हो जा, नियत भी जयत से दा है हमें नेक अमल भी अदा कर, और ये सुस्ती और हमारे से जो कोई गफलत है ये दूर कर। ये बुजुर्गों ने दुआ मांगी है, या अल्लाह गफलत दूर कर, सुस्ती दूर कर, ये नमाज सिखाते हैं इस बात अल्लाह ताला आपको तमाम लज़्ज़तें आलाइशें गफलतें दूर फरमाए, अल्लाह ताला आपको कबूल फरमाए, हर हाल में आपके साथ मेहरबानी हो। तो सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्की व नूर रसूल हबीबना व सैयदना व सनना व शफीअना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व अज़वाजिहि व बैतिहि। इससे वाज़े कुरानी हुक्म की ऐसी है ये पागलपन इस्लाम के नाम पर अच्छी खासी तो चलिए जी ये भी अच्छी बात, लेकिन इससे आप ये देखिए कौमी जिंदगी में आपके 3 दिन बर्बाद, सारी दुनिया में वो इतवार और हफ्ते की छुट्टी कर रहे हैं, आप जुमे की छुट्टी कर रहे हैं, 3 दिन इंटरनेशनल सतह पे आप कोई कारोबार नहीं, बाकी टाइम का फर्क वहाँ देखिए बेकार है, छुट्टी नहीं होनी चाहिए। एक बात मोटी बड़ी बात फैसला करो, कुरान पाक के अल्फाज नहीं लिखे होने चाहिए, आधे अखबार पर नहीं होनी चाहिए, खासतौर पर वो किताबें जो शाम तक रद्दी जाती हैं अखबार, उन पर वो चीज नहीं होनी चाहिए जो मुकद्दस है, खाना कहावा की तस्वीर जो है ना वो शाया मत करो, और उन कैलेंडर पर भी ना शाया करो जो तार के तौर पर आते हैं, होने ना दो। हमारा मतलब ये है पीस काटने के बाद बिस्मिल्लाह को, मैं तो नहीं कहते जला दिया जाए, पानी में बहा दिया जाए, पानी में कहते कुछ लोग कहते हैं जला भी दिया जाए, मैं आजादी तौर पर ना नहीं कह रहा, मैं ये चीज ऐसे काट दो लफज अलग अलग हो जाए। ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये भी अमल करते वक्त क्योंकि जो एहसास हकीकत है, अभी मैं पिछले दिनों कागज अपने समेट रहा, अभी मैं करने बैठ गया, मैं इसी तरह जो बहन कह रही हूँ, अब मैं अबल तो काटने का अमल, अब उसके बाद मैंने समझा कि इसका हल ये है कि इसको काट दिया जाए, ये जैसी हालत में ना है, ये ठीक लगता है, ये क्या कर अल्लाह ताला के कलाम को उसके साथ मोहम्मद का नाम है जिस कलम का, मीन को अलहदा करो, हे को अलहदा करो, फिर मीन को अलहदा काटो, फिर दाल को अलहदा करो, वाले अब ये ट्रेनिंग पे तो कुछ करने ना, या मस्जिद के इधर रखा होता है पानी आग हवा एक सूफी बरकत अली साहब ने दारुल कुरान इसी चक्कर में बना दिया, नहीं मिट्टी का कोई राज नहीं है, दुआ करो कैसे मौका है कि ये चीज निकाल दो, जिंदगी सी बात खत्म हो जाए। बस आप जाने दीजिए फिर उनका क्या क्या इस्तेमाल है, छोड़ दो झाड़ू दे के कहते हैं इस पे डाल, हर चीज छिल के ये वो, क्या चीज किस बस जाने दो, जाने दीजिए किस चीज में जाने दो, फिर भी इसको जब रहने दिया था ना, बार ऐसा नहीं होना चाहिए, उसी को अजान या नमाज थोड़ी पढ़नी पड़ती, शाम की अजान तो जरूरी है, सुननी चाहिए, लेकिन जो वक्फा तो
پاگل ہے اب بین الاقوامی طور پہ چلنے دیتے ہیں نہ دینی طور پہ چلنے دیتے ہیں اچھا کوئی صورت نکلے گی جلدی نکلے گی ان شاء اللہ جلدی بھی کہہ رہا ہوں آپ جلدی نکلے گی آپ انتظار کرو یقین کے ساتھ اور دعا کے ساتھ رخصت ہو جاؤ ملاقات ہو